شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. قرآن حکیم کے دوسرے پارے کی تفسیر کا خلاصہ پیش خدمت ہے. شروع میں تحویل قبلہ کی بحث چل رہی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ پہلے مسلمانوں کا قبلہ بیت المقدس تھا, تو جب تک آپ مکہ میں تھے تب تک اس طرح کھڑے ہوتے تھے نماز میں کہ کعبہ بھی آپ کے سامنے ہوتا اور بیت المقدس بھی. لیکن جب آپ مدینہ چلے گئے تو اب یہ ممکن نہیں رہا, تو آپ نے وہاں 16 یا 17 مہینے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے, اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی. لیکن آپ کی تمنا یہ تھی کہ آپ کا قبلہ بیت الحرام بنا دیا جائے جو تمام انبیاء کا قبلہ ہے, اور اس کے لیے بار بار آپ کی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھتی. یعنی آپ آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے, کہتے کچھ نہیں تھے کہ دل میں میرے یہ ہے میرے رب کہ ہمارا قبلہ کعبہ بنا دیا جائے, اب تیرا کیا ارادہ ہے؟ میرا ارادہ تو یہ ہے کہ میرا قبلہ, مسلمانوں کا قبلہ کعبہ بنا دیا جائے, تیرا کیا ارادہ ہے؟ اس کے لیے آپ کی نگاہیں بار بار آسمان کی طرف اٹھتی, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کا قبلہ بیت الحرام کو بنا دیا اور یہ فرمایا کہ ہم آپ کا رخ اس طرف پھیر دیتے ہیں, اس قبلے کی طرف جس قبلے سے آپ راضی ہیں. بس ایک مفسر نے اس پر بڑا خوبصورت تبصرہ کیا ہے, کہتا ہے فَإِذَا عَجَزْتَ عَنْ شَرْحِ هُمُومِكَ رَدِّدْ هَذِهِ الْآيَةَ, کہ اگر آپ کو کوئی بڑی تکلیف ہے, بڑے غم میں آپ مبتلا ہیں, مگر آپ اپنے غم کا اظہار لفظوں میں نہیں کر سکتے, اپنے غم کو آپ لفظوں میں نہیں بیان کر سکتے, کہتے ہیں کہ اس آیت کی طرف نگاہ کرو, نہیں بار بار آسمان کی طرف نگاہ اٹھاؤ. اگر وہ نبی کے نگاہ اٹھانے پر قبلہ بدل سکتا ہے تو کیا وہ تمہاری تکلیف کو آرام میں اور تمہاری پریشانی کو آسانی میں نہیں بدل سکتا؟ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کا غم اتنا بڑا ہوتا ہے کہ لفظوں میں اس غم کو نہیں بیان کر سکتا. تو جب ایسا ہو تو اپنے رب کی طرف نگاہ اٹھاؤ, آسمان کی طرف نگاہ اٹھاؤ, وہ تو دل کی زبان سمجھتا ہے, بولنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ بولیں گے تبھی وہ سمجھے گا, وہ تو دل کی زبان بھی سمجھتا ہے آپ کیا چاہتے ہیں. نبی کے دل میں یہ بات تھی کہ میرا قبلہ بیت الحرام بنا دیا جائے, اس کے لیے آپ کی نگاہیں بار بار آسمان کی طرف اٹھتی تھی. تو اگر آپ ایسے غم میں مبتلا ہیں کہ آپ اپنے غم کو لفظوں میں نہیں بیان کر سکتے تو آسمان کی طرف اپنی نگاہیں اٹھاؤ, اللہ تبارک و تعالی تمہاری پریشانی کو آسانی میں بدل دے گا. وہ اپنے بندوں کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا, آنسو نہیں دیکھ سکتا. بڑا رحیم اور بڑا کریم ہے اور اس کے ہاں آنسوؤں کی بڑی قدر ہے. تو قبلہ بدل دیا گیا,
उसके बाद कहा गया कि हमने तुमको उम्मत वसत बनाया है, यानी तुम्हारे अंदर न तो इफरात है न तफरीत है। बाद मुफस्सरीन ने लिखा है कि न तो यहूदियों की तरह हमारी शरीयत में इतनी सख्ती है कि बतौर सजा हलाल चीजें भी हराम कर दी गई यहूदियों के ऊपर, और न इतनी नरमी है कि कुल हलाल, हर चीज हलाल हो जाए, जैसे नसारा क्या है। तो यहूदियों की शरीयत में सख्ती बहुत ज्यादा है और नसारा की शरीयत में नरमी बहुत ज्यादा है, और हमारी शरीयत बैन बैन है, जिसमें सख्ती भी है नरमी भी है। तो गोया के जिस उम्मत को यह शरीयत दी गई, जिस उम्मत को यह किताब दी गई, वो उम्मत उम्मत वसत है, मोतदिल है। इसी वजह से उसका किबला भी उस मस्जिद को बनाया गया, बैतुल हराम को, जो दुनिया के बिल्कुल बीचों बीच में वसत में है। वो अब किबला जब तब्दील कर दिया गया तो अब लोगों को कुछ शोशा हाथ आना था, शोशा मिल गया। कहते मोहम्मद को क्या हो गया, कभी इस किबले की तरफ रुक करके नमाज पढ़ते हैं, कभी इस किबले की तरफ रुक करके नमाज पढ़ते हैं, अरे इनका कोई स्टैंड है या नहीं है, कोई मौकिफ है या नहीं। उसका जवाब दिया गया कि इस तरीके के एतराज करने वाले सफी हैं, बेवकूफ। सयकूल सुफहा अल जुहाल मिनन नास, जाहिल लोग इस तरीके का एतराज करते हैं। और फरमाया गया कुल लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, मशरिक और मगरिब सब अल्लाह ही का है। ये देखो, तो जब तमाम समतें अल्लाह की है तो वो जिस समत की तरफ रुख करके नमाज पढ़ने के लिए कहे उस तरफ रुख करके नमाज पढ़ने लगो, एतराज की कौन सी बात है जब मशरिक और मगरिब अल्लाह ही का है। तो इससे एक बात ये मालूम है, शरीयत पर एतराज वही करता है जिसके खोपड़ी में वो सफेद चीज न हो जिसे भेजा कहते हैं, यानी इंतहाई बेवकूफ हो उसको बोल दे। इसी वजह से ऐसे लोगों को जिन्होंने तहवील किबला पर एतराज किया उन्हें सफी कहा गया। अल जुहालु मिनन नास, यानी तुम्हारी खोपड़ी में वो सफेद चीज नहीं है जिसे भेजा कहते हैं, चाहिलो तुम। सयकूलु सुफहाउ मिनन नास, तो शरीयत पर एतराज करने वाला जाहिल होता है, और नबियों का मजाक उड़ाने वाला, उलमा का मजाक उड़ाने वाला, वो भी जाहिली होता है। तो हमने तुमको उम्मत वसत बनाया है, लितकुनु शुहदा आलन्नास, ताकि तुम लोगों पर गवाह बन जाओ। कयामत के दिन तमाम अंबिया की उम्मतें बोल देंगी ये लोग हमारे पास तेरा पैगाम लेकर के नहीं आए, इतने डरे हुए होंगे सब झूठ बोलने लगेंगे। क्या बोलेंगे, ये अंबिया ये हमारे पास नहीं आए, इन्होंने तेरा पैगाम हम तक नहीं पहुंचाया। तब मुसलमानों को गवाह के तौर पर लाया जाएगा, ये गवाही देंगे कि तमाम के तमाम अंबिया अपनी उम्मतों की तरफ गए और उन्होंने रब का पैगाम उन तक पहुंचा दिया। उनसे पूछा जाएगा तुम ये कैसे कह रहे हो, तो वो ये कहेंगे कि हमारे नबी ने हमको ये बताया है और हमारा नबी बिल्कुल सच्चा है, उसने ये खबर दी, उसके कहने पर, उसके सादिक होने पर हम ये बात कह रहे हैं और गवाही दे रहे हैं। अच्छा, ये किबला को जो बदला गया इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है, सबसे बड़ी वजह यह है, अल्लाह ही बयान कर रहा है, लिना लम मन यत्तबिउर रसूल, हम ये जानना चाहते हैं, जबकि अल्लाह को मालूम है, हम ये जानना चाहते हैं कि रसूल की इत्तबा कौन करता है। अल्लाह, मस्जिद कुबा में लोग बैतुल मक़दिस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ रहे थे, एक आदमी ने बाहर से आवाज देकर के कहा अरे किबला बदल दिया गया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आयत नाजिल हुई और अब किबला बैतुल मक़दिस ने बैतुल हराम, लोग नमाजी में फिर गए एक आदमी के कहने पर। इसको कहते हैं इत्तेवा, लिना लमा मन यत्तबिउर रसूल, रसूल की बात अगर आ जाए तो फिर पसो पेश नहीं किया जाता, दिस एंड दैट नहीं किया जाता, चुपचाप वी हैव टू फॉलो, वी हैव टू एक्सेप्ट, वी हैव टू ओबे, हमको मानना ही है, We can't deny, हम इनकार कर ही नहीं सकते जी। लिनालम मन यत्तबिउर रसूल, ताकि हम ये जाने कि रसूल की इत्तबा कौन करता है, और मिम्मन यनकलिबु अला अकिबै, और कौन अपने एड़ियों के बल फिर जाता है, ऐसे सीधा था ना, अब यूं ऐसे फिर गया हो, फिर गया हो, कौन फिरता है, कौन मेरे नबी की इत्तबा करता है, ये देखना था। अच्छा,
उसके बाद ये कहा गया कि हमारी नमाजों का क्या हुआ, बैतुल मक़दिस की तरफ मुंह करके जो नमाज पढ़ते थे और मर गए, उन्हें ये क़िबला नहीं मिला, तो अब उनकी नमाज़ों का क्या हुआ? अल्लाह ने उसका जवाब दिया, वमा काना अल्लाहु लियुज़िय ईमानकुम, अल्लाह तुम्हारे ईमान को ज़ाय नहीं करेगा। सवाल क्या था? हमारी नमाजों का क्या हुआ? जवाब यह है कि अल्लाह तुम्हारे ईमान को ज़ाय नहीं करेगा। पता ये चला कि जो नमाज नहीं पढ़ता उस पर ईमान का इंतबाक नहीं होता। लिहाजा जो लोग नमाज नहीं पढ़ते उनको होशियार हो जाना चाहिए कि हमारे पास ईमान है या नहीं है। सवाल यह है कि हमारी नमाजों का क्या हुआ? जवाब यह, अल्लाह तुम्हारे ईमान को जाय नहीं करेगा, यानी नमाज को बेनी ईमान कहा गया है। अल्लाह, कितनी बड़ी बात है। अच्छा, ये सब क्यों करता है आदमी? जैसे एक बात और कही गई कि अल्लज़ीन आतैनाहुमुल किताब यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाहुम, ये मेरे नबी को, यानी यहूदी जिनको हमने किताब दी है, ये मेरे नबी को इस तरह पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं। हजरत उमर इब्न खत्ताब ने यहूदियों के एक बहुत बड़े आलिम है काब इब्न अहबार, उनसे पूछा, क्या तुम मोहम्मद को पहचानते हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? किन से पूछा? हजरत उमर ने काब इब्न अहबार से कि तुम मोहम्मद को पहचानते हो? बोले, इस तरह पहचानता हूँ जैसे अपने बेटे को पहचानता हूँ, इसलिए कि तौरात में बड़ी बारीक बीनी से, बड़ी बारीकी से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ बयान किए गए हैं। अल्लाह, तो मैं इस नबी को ऐसे ही पहचानता हूं जैसे अपने बेटे को पहचानता हूं। सवाल यह है कि जब नबी को इस तरह पहचानते थे यहूदी जैसे अपने बेटे को पहचानते थे, तो उन्होंने नबी के ऊपर बैत नहीं की, नबी को क्यों नबी तस्लीम नहीं किया, नबी की जिंदगी पर मुखालफत करते रहे? उसकी वजह बताएगी। एक चीज आड़े आती है कबूल हक के, हक को कबूल क्यों नहीं करता आदमी? वलैन तबाता अहवाअहुम, आदमी ख्वाहिश नफ्स के रास्ते पर चला जाए, इत्तेबाए नबी के बजाय इत्तेबाए ख्वाहिश नफ्स करने लगे, वह नहीं तबाता अहवाअहुम, अहवा माने हवा, हवा हवा की जमा है, हवा माने ख्वाहिश नफ्स, यानी दिल जो बोलता है उसकी इत्तेबा करता जाए। बाज बाज लोग फिल्मों में बोलते हैं ना, दिल जो कहे वो कर, अरे दिल जो कहे वो कर, ये क्या बात हुई? बोलते यानी ख्वाहिश नफ्स जो कहे वो तुम करो, क्या बात है? फरमाया गया वाला ही नहीं तबाता हवा हम, आदमी हक को कबूल क्यों नहीं करता? ख्वाहिश नफ्स उसके आड़े आ जाती है। इस वजह से बताया गया, क्या किताब है भी, जो भी सवाल उठता उसका जवाब देती है। अल्लाह, उसके बाद कहा गया फला तख्शहु वख्शौन, तुम लोग लोगों से मत डरो, मुझसे डरो। एक मुफस्सिर लिखता है, इलाजुल खौफ मिनन नासी अन तुहिया फी कल्बिका अल खौफ मिन अल्लाह, अगर लोगों से डर का इलाज चाहते हो, तुम किसी आदमी से डर रहे हो, लोगों से डर रहे हो, तो जानते हो एक काम करो, लोगों का डर तुम्हारे दिल से निकल जाएगा। अन तुहिया फी कल्बिका अल खौफ मिन अल्लाह, अल्लाह का डर दिल में बसा लो, लोगों का खौफ तुम्हारे दिल से निकल जाएगा। फरमाया गया फला तख्शहुम वख्शौन, उनसे न डरो मुझसे डरो, यही ना, यही मतलब हुआ ना, उनसे न डरो मुझसे डरो, यानी उनका खौफ दिल से निकाल करके, बल्कि ऐसा करो कि मेरा खौफ अपने दिल में बिठा लो, लोगों का खौफ ऑटोमेटिकली तुम्हारे दिल से निकल जाएगा, तो हमको लोगों से डरने की जरूरत नहीं है। अरे ये साहब हमारे लिए नुकसानदेह है, फला हुकूमत हमारे लिए नुकसानदेह है, फला पार्टी हमारे लिए नुकसानदेह, ये सब कुछ भी नहीं है। फला तख्शौन वख्शौन, अल्लाह ने उसका इलाज बता दिया है, अपने दिल में अल्लाह तबारक व तआला का खौफ जिंदा कर लो, लोगों का खौफ ऑटोमेटिकली तुम्हारे दिमाग से निकल जाएगा, तुम्हारे दिल से निकल जाएगा। क्या किताब है, तमाम मसाइल का हल, तमाम मशाकिल का हल पेश करती है ये किताब, जिसको हमने छोड़ रखा है, जिसके बारे में हमको कुछ मालूम नहीं। अगला टुकड़ा, वली उतिम नेमती वलअल्लकुम तहतदून, ताकि मैं अपनी नेमत पूरी करूं तुम्हारे ऊपर और ताकि तुम्हें हिदायत हो। तो नेमत के बाद हिदायत का लफ्ज आया। एक मुफस्सिर कहता है नेमतुल हिदायत आज़मुन नेम, दुनिया की तमाम नेमतों में सबसे बड़ी नेमत नेमत हिदायत है। अगर आदमी को हिदायत की नेमत मिल गई तो समझो दुनिया की सबसे बड़ी नेमत मिल गई, और जिसे हिदायत नहीं मिली समझो वो दुनिया का सबसे बड़ा कंगाल और सबसे बड़ा मुफलिस और फटीचर आदमी। कितने लोग हैं बड़ी बड़ी कंपनियों के मालिक हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं, तो उन्हें देख करके आप हसरत न करें, अफसोस करें कि ये आदमी हिदायत की नेमत से बहरावर नहीं है, इस जैसा मुफलिस और कंगाल
कोई भी नहीं है। अल्लाह अल्लाह ने फरमाया वली उतिम नेमती अलैकुम लअल्लकुम तहतदून। और इसी वजह से सूरे फातिहा में किसी और नेमत के बारे में हमने नहीं मांगा है, हम नहीं मांगते हैं, कहते एहदिना, ऐ अल्लाह हमें हिदायत दे। गोया कि सबसे बड़ी नेमत अल्लाह की जो इंसानों पर है, उसकी नेमत है, उन तमाम नेमतों में सबसे बड़ी नेमत क्या है? नेमत हिदायत, नेमतुल हिदायत आजमुन नेम। दुनिया की तमाम नेमतों में सबसे बड़ी नेमत नेमत हिदायत है। आपको अल्लाह ने नेमत हिदायत दे रखी है, खुश हो जाओ कि अल्लाह ने आपको सबसे बड़ी नेमत अता कर दी है। जिंदगी का क्या है, 60-65 साल, कुत्ता भी अपनी जिंदगी जी लेता है, हम तो इंसान हैं। तो हमें नेमत हिदायत की फिक्र करनी चाहिए। उसके बाद कहा गया, बहुत अच्छी बात कही जा रही है, दिल जो होता है ना ये गंदा होता जाता है, जैसे बदन गंदा होता जाता है, अगर आदमी बदन का ध्यान ना करे तो बदन मैला कुचैला हो जाता, गंदा हो जाता ना, बू आने लगती है। ऐसे ही आदमी दिल का ख्याल ना करे तो दिल गंदा हो जाता है, आदमी का बदन गंदा हो जाए तो आदमी के बदन से बदबू आने लगती है, और दिल गंदा हो जाए तो क्या करता है, वो गुनाहों की तरफ चल पड़ता है। गोया गुनाहों की तरफ मायल आदमी कब होता है, गुनाह क्यों करता है, इसलिए कि उसका दिल गंदा हो गया, इसलिए गंदगी की तरफ जा रहा है, गंदगी गंदगी की तरफ जाती है। कुनद हम जिस बा हम जिंस परवास, कबूतर बा कबूतर बाज बा बाज, कबूतर कबूतर के साथ बाज बाज के साथ, ये होता है ऐसा। दिल गंदा हो गया तो गंदगी की तरफ जाएगा। अब सवाल ये है कि दिल गंदा हो जाए तो आदमी बुराइयां करता है, गंदगी गंदगी की तरफ ले जाती है, तो दिल अगर गंदा हो जाए तो क्या किया जाए, इलाज बताया गया, कमार सल्ला फीकुम रसूलम मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना वयुज़क्कीकुम वयुज़क्कीकुम। दिल अगर पाक करना है तो उसका एक ही तरीका है, क्या सबसे बड़ा तरीका, नमाज है, रोजा है, सब कुछ है, सबसे बेहतरीन तरीका क्या है, तिलावत कुरान है, यतलू अलैकुम आयातिना वयुज़क्कीकुम। देख रहे हैं आप, तिलावत आयात के बाद फौरन तज़किया है, ये समझ में आया। दिल गंदा हो जाए तो आदमी मासी और गुनाहों की तरफ मायल होता है, गंदगी गंदगी को खींचती है। अब इस गंदगी को दिल से दूर करना है तो क्या करना है, बताया गया इलाज, यतलू अलैकुम आयातिना वयुज़क्कीकुम। अगर दिल को गंदगी से साफ करना है तो सबसे बेहतरीन तरीका तिलावत कुरान है। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। आगे फरमाया गया, फज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। तुम मुझे याद करो, मैं तुमको याद करता हूं। तुम तो दुनिया वालों के सामने याद करते हो, मैं तुमको ऐसी मजलिस में याद करता हूं जो मासूम है, सारे फरिश्तों के दरमियान तुम्हें याद करता हूं मैं। क्या बात है, क्या बात है। किसी मुफस्सिर ने बहुत अच्छा लिखा है, अक़रबुन नास लिल्लाह अक्सरहुम ज़िक्र लिल्लाह। अल्लाह का सबसे करीबी वो है जो अल्लाह का सबसे ज्यादा जिक्र करता हो, लिहाजा अल्लाह के करीब होना है तो सबसे ज्यादा जिक्र करना है। जितना जिक्र करोगे अल्लाह का उतना ही तुम अल्लाह के करीब होगे। और सबसे बेहतरीन रोजादार कौन है, रोजे से है ना, तो सबसे बेहतरीन रोजादार अलबाबिल सय्यिब में अल्लाह इब्न कय्यिम ने लिखा है कि अफजलु सुवामी, साइम की जमा सुवाम, जैसे वाइस की जमा उवाज, तो अफजलु सुवामी अक्सरहुम जिक्रन लिल्लाह, सबसे बेहतरीन रोजादार वो है जो रोजे की हालत में अल्लाह का कसरत से जिक्र करे। अल्लाह, तो सबसे बेहतरीन रोजादार कौन नहीं बनना चाहेगा, लिहाजा सबसे बेहतरीन रोजादार अगर बनना चाहते हो तो ज्यादा से ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करो। अल्लाह, क्या किताब है, अल्लाह पागल कर देने वाली किताब है, सुभान अल्लाह। वला तकूलु लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात। मरना दो तरीके का होता है, एक चारपाई पर और एक अल्लाह का कलमा बुलंद करने के लिए आदाए इस्लाम से मैदान में, मैदान हर्ब में। साहबे कराम खाकु खून में तड़प करके जान दे रहे थे, उनका मजा उन्हीं से पूछ लेना कयामत के दिन, कैसा लगा तुमको, व्हाट डू यू फील नाउ, पूछेंगे इंशाल्लाह साहबे कराम से, खाकु खून में तड़पे कैसे तुम, ए बड़े प्यारे लोग थे हैं। तो एक तो होता खाट पे मर जाना एड़िया रगड़ रगड़ कर, और एक होता है मैदान जंग में अल्लाह का कलेमा बुलंद करते हुए मर जाना। अल्लाह ने फरमाया इतना बड़ा सवाब का काम है ये कि इनके
जितने भी साथी हैं, जितने भी लोग हैं, उन्हें मुर्दा न कहो। मुर्दा कहने से मना कर दिया गया, ये मुर्दा नहीं है बोलता अल्लाह। वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात, शहीद के जलालत शान के लिए इतना ही काफी है कि अल्लाह तबारक व ताला ने इन्हें मुर्दा कहने से मना कर दिया है कि ना मुर्दा नहीं कह सकते तुम। बकिया किसी के बारे में यह ममानियत नहीं है, सिर्फ शहदा के बारे में कि लोग मुर्दा नहीं कह सकते आप। अरे इन्होंने इस तरह मौत हासिल की है कि लाखों जिंदगियां इनके ऊपर कुर्बान कर दी जाएं। ये ऐसी मौत है, बाज़ मौतें ऐसी होती हैं जिन पर हजारों जिंदगियां कुर्बान कर दी जाएं, ये ऐसी मौत मरे तो इनको मुर्दा ना कहो, ये शहीदों की जलालत शान के लिए काफी है। तो मर्रा एक तरीके का ये होता है, तब प्यारा मरना है। और शहीद जो होता है अपने खून के साथ उठेगा अल्लाह के सामने, खून गिर रहा होगा, अल्लाह क्या मर्तबा होगा उनका, अल्लाह कहीं यहां नेजा लगा के, यहां तलवार लगी है, खून गिर रहा है, रब्बे ताला के सामने ऐसे ही हाजिर होगा, क्या मकाम और क्या मर्तबा, अल्लाह से पूछने की कोई जरूरत बाकी रहती क्या वहां। अल्लाह से लोग, अल्लाह ने फरमाया हम आजमाते हैं तुमको थोड़ा खौफ देकर, थोड़ा खौफ क्यों कहा अल्लाह ने, बिशय मिनल खौफ, पूरा खौफ दे दे मर जाओगे ये मेरा रहम है कि बिशय मिनल खौफ, अ लिटिल ऑफ क्या कहते हैं फियर, थोड़ा खौफ हम देते, यानी पूरा खौफ नहीं, फुल फियर नहीं, अ लिटिल ऑफ फियर, थोड़ा सा खौफ हम तुमको दे देते, वला नबलुवन्नकुम बिशय शोया, थोड़ा खौफ देते, क्यों ज्यादा खौफ दे दे मर जाएगा अच्छा, वल जू और थोड़ी भूख देते हैं मर जाएगा, पूरी भूख दे दे तो, वनक्सिम मिनल अमवाली वल अनफुसी वस समरात, कभी कभी दुकान जल जाती है, कभी कभी आदमी मर जाता है, कोई कत्ल कर देता है, मार देता है, वह समरात, कभी कभी ऐसा होता है कि दुकान जल गई, कभी होता है कि बाग वगैरह था समरात, फल वगैरह जल गए, हम आजमाते हैं आजमाइश। अच्छा आजमाइश इस तरीके का जो मामला होता है, इस तरीके का जो मामला होता है, एक होती आजमाइश जैसे दुश्मनों का खौफ है, दुश्मनों का खौफ है, इसी तरीके से दुकान वगैरह जल गई, सारी चीजें हो गई, इसकी दो वजहें होती है, एक आजमाइश और एक सजा। आजमाइश इसलिए ताकि बंदे के गुनाहों का कफारा हो जाए, लिहाजा अगर आदमी की दुकान जल जाए या कोई तकलीफ उसे पहुंच जाए, किसी खौफ में मुब्तला हो जाए, तो खुश होना चाहिए, क्या कि मेरे गुनाहों का कफारा है। और अगर बहुत बड़ा बदमाश है तो उसे सजा दी जा रही है ताकि अपने गुनाह से बाज आ जाए। गोया जो ये जो आजमाता है अल्लाह तबारक व ताला इन तमाम चीजों के साथ, तो दो वजह होती है इसकी, एक तो आजमाइश कि ताकि बंदे के गुनाह का कफारा हो जाए, और एक सजा कि बंदा जो बुरे अमल कर रहा है उस रास्ते से लौटाए, समझिए जी। और जब मुसीबत आए तो क्या कहना चाहिए, अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीन इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जब मुसीबत आए तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहना चाहिए, यहां तक कि चिराग बुझ जाता था, कभी अंधेरा हो जाता था घर में, कहते थे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, चिराग बुझ बत्ती चली जाए अंधेरा हो जाए तो बोले इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये भी एक मुसीबत है ना बत्ती का चले जाना। अगर कोई आदमी सब्र करे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ ले मुसीबत में, फरमाया व बशरिस साबिरीन, ऐसे सब्र करने वालों के लिए बशारत खुशखबरी दे दो, क्या तीन चीजों की, उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून, तीन चीजें, एक तो सलावात, सलात नहीं सलावात, सलावात में तीन चीजें आ गई, एक चीज तो ये आई कि अल्लाह तबारक व तआला उसके गुनाहों को माफ कर देगा, एक, और दूसरे तौफीक उत्ता, एक तो मगफिरतु ज़ुनूब गुनाहों को माफ कर देता है। आदमी के ऊपर मुसीबत आई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा, सब्र का जुमला है, सब्र किया, तो तीन चीजें, सलावात, सलावात में भी तीन चीजें, एक तो तौफीक उत्ता, अगर सब्र करता तो अल्लाह उसे इताअत की तौफीक देगा, हाय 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 इताअत की तौफीक, और दूसरे अल इस्मा मिनल मासिया, अल्लाह गुनाहों से बचने के लिए की तौफीक दे देगा, और तीसरे मगफिरतु ज़ुनूब गुनाहों का कफारा, गुनाहों की बख्शिश,
ये सलावात का मतलब हो। और रहमत कशफुल कुर्बा, यानी जो तकलीफ तेरे ऊपर थी उसको हटा देते हैं, ये रहमत है अल्लाह की। वो उलाइका उमुल मुहतदून, हिदायत या जन्नत। गोया कि ये तीन चीजें हैं, उलाइका अलैहिम सलावातुम मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका उमुल मुहतदून, उलाइका उमुल मुहतदून जन्नत और रहमत कशफुल कुर्बा, जो मुसीबत तेरे ऊपर है उसको हम हटा देते हैं। लो और सलावात तौफीक देते हैं तात की, गुनाहों की मगफरत कर देते हैं और मासियत से, गुनाह से बचने की तौफीक दे देते हैं। एक नुक्ता देखो, बड़ा अजीब सा है। सब्र का तस्करा हुआ, सब्र करने वालों को, उसके बाद सफा और मरवा का तस्करा है। जहां आदमी हज करता है या उम्रा करता है तो सब्र में और हज और उम्र में क्या रब्त है? रब्त यह है कि सब्र करना यह नफ्स के ऊपर शाक है, नफ्स को मशक्कत होती है और हज उम्र में बदन को मशक्कत होती है, लिहाजा इसके मानवादी सफा वल मरवा तमी शायरी लाया गया। नहीं समझा? पहले सब्र का तस्करा हुआ साबरीन का, उसके बाद सफा और मरवा का तस्करा हुआ, इन दोनों में रब्त क्या है? तो सब्र आदमी करता है तो नफ्स के ऊपर बोझ पड़ता है, नफ्स को तकलीफ होती है जो अंदर है, और सफा और मरवा जब हाजी हज करने के लिए उम्रे के लिए जाते हो बदन को तकलीफ होती है। तो नफ्स और बदन दोनों की तकलीफों को एक साथ जिक्र कर दिया गया। और यह भी कि सब्र अगर देखना है तो मेरी एक बंदी थी, उसने सब्र कैसे किया था, सफा और मरवा पर दौड़ी थी, मेरी एक बंदी थी हाजरा, सब्र देखो। अगर प्रैक्टिकल देखना चाहे तो सब्र किसे कहते हैं? सब्र ये है जो मेरी एक बंदी ने किया था, इस वजह से सफा और मरवा का तस्करा है, ताकि सब्र करने वालों के दिल को करार आ जाए कि भाई हमारी जो मुसीबत छोटी है, वो औरत होकर के देखो सफा और मरवा अपने बच्चे को बचाने के लिए दौड़ रही है कि पानी मिल जाए उसको। इन सफा वल मरवा तमी शायरिला। उसके बाद यह कहा गया कि जो लोग इल्म को छुपाते हैं उनके ऊपर अल्लाह की लानत है और लानत करने वालों की लानत है। एक मौलवी नहीं, वो बहुत बड़ा जाहिल है, तकरीर करता है, मुफ्ती गुमराह हो सकता है, आलिम गुमराह हो सकता है, हाजी गुमराह हो सकता है, नमाजी गुमराह हो सकता है, सब गुमराह हो सकते हैं, दरगाह वाला गुमराह नहीं हो सकता। सुभानअल्लाह व बिहम्दी सुभानअल्लाह अलअज़ीम। तो ये लोग इल्म को छुपाते हैं, खासतौर से तौहीद को, तो लानत करने वालों की लानत, जानते हैं इनकी तौबा कबूल नहीं होती। अल्लाह ने फरमाया इन्नल लजीना यक्तुमूना मा अनज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बादी मा बय्यनाहु लिन्नास फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल्लाइनून। अल्लाह की लानत और लानत करने वालों की लानत इनको। इल्लल लजीना ताबू, अगर ये तौबा कर ले तो तौबा कबूल नहीं होती। कब तक? बय्यनु, ताकि इन्होंने जो तौहीद के नाम पर शिर्क फैलाया हुआ है, जब तक उन्हीं लोगों के दरमियान जा करके ये ना बोले कि मैं गलती पर था, अब तक झूठ बोल रहा था है? तो तब तक इनकी तौबा कबूल नहीं होती। बयनु कहा गया आखिर, बयनु बयान कर दे जा करके, बयनु बयान करो कि हम गलत बोल रहे थे है? हाजी गुमराह हो जाए, नमाजी गुमराह हो जाए, दरगाह वाला गुमराह नहीं हो तो जाकर के बताओ कि सबसे बड़ी गुमराही तो वही है, तो उल्टा बोलो जा करके, तब जा करके तुम्हारी तौबा कबूल होगी, वरना ना। इल्ला الذين تابوا واصلحوا بينهم, कैसे कैसे जो हाल पड़े हुए हैं भाई, अल्लाह कुछ आता जाता तो है नहीं। उसके बाद कहा गया इल्म को मत छुपाओ, उसके बाद मान बात कहा आगे चल करके वइलाहुकुम इलाहु वाहिद, तुम्हारा माबूद एक माबूद है। क्यों? इसका मतलब यह हुआ कि तौहीद का इल्म सबसे बड़ा इल्म है, इल्म को मत छुपाओ, उसके बाद तौहीद का बयान है, यह मत छुपाओ। सबसे बड़ा इल्म इल्म तौहीद है, आदमी तौहीद के इल्म को कतान न छुपाए, साफ साफ बयान कर दे ये तौहीद है, ये शिर्क है। इस वजह से अल्लाह तबारक ताला ने कितमान इल्म के तस्करे के बाद तौहीद का जिक्र किया, वह इलाहुकुम इलाहु वाहिद। और फिर तौहीद के दलाइल दिए गए कि एक ही माबूद क्यों हो सकता है, दलाइल दिए गए, ये इख्तलाफ लैल व नहार, इस जमीन और आसमान का पैदा करना, ये सारी चीजें किसने की? हमने की है। जब हमने की है तो इबादत के लायक हम है, कोई और बोले ना मैंने पैदा किया है आसमान और जमीन। फिर अल्लाह तबारक तआला ने बताया कि सबसे ज्यादा मोहब्बत मुझसे कौन करते हैं? ईमान वाले। इसका मतलब अपने ईमान का जायजा लेना चाहिए कि मैं अल्लाह से कितना मोहब्बत करता हूं, जितना मोहब्बत करता हूं उतना मेरा ईमान है। सुभान अल्लाह, क्या किताब है अल्लाह, क्या बयान किया जाए, क्या छोड़ा जाए। वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाह वमा उहिल्ल बिलिगैरिल्लाह, अल्लाह ताला ने कितनी चीज़ हराम की है, मुर्दार हराम है, खून हराम है, वो जो बहता हुआ खून है वो हराम है, और खिंजीर का गोश्त, और आखिर में वमा उहिल्ल बिलिगैरिल्लाह, गैरुल्लाह के नाम पर, जिस पर गैरुल्लाह का नाम जिस पर लिया गया हो। देखो किसी दरगाह के ऊपर
आदमी बकरा काट रहा है और अल्लाह के नाम से काट रहा है, बिस्मिल्लाह अल्लाह के नाम पर काट रहा ना, लेकिन नीयत तकर्रुब गैरुल्लाह की है, गैरुल्लाह के तकर्रुब के लिए अल्लाह का नाम लेकर भी जानवर को जबह करना हराम है, उसका खाना ये वमा उहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह में आता है। नहीं समझे? अल्लाह का नाम बिस्मिल्लाह करके किसी दरगाह पर आप काट रहे हैं, जबह कर रहे हैं, लेकिन आपकी नीयत गैरुल्लाह के तकर्रुब की है, उसके करीब करके ये हमें बख्शवा लेंगे। अगर इस नीयत से आप कर रहे तो अल्लाह का नाम लेकर भी अगर आप कुर्बानी करेंगे या जबा करेंगे, ये उमाविल्लाह सुअर से भी ज्यादा गंदा है ये, इसलिए कि लहमुल खिंजीर के बाद इसका जिक्र है, आखिर में इसको जिक्र किया गया। ये इतना बड़ा गुनाह है, मुहर्रमात में सबसे बड़ा मुहर्रम है ये। कसास है, आदमी कत्ल करे तो उसे कत्ल कर दिया जाए, चोरी करे तो हाथ काट दिया जाए, जानी हो तो रजम कर दिया जाए, गैर शादीशुदा तो कोड़े लगाए जाए। अच्छा, अल्लाह फरमा रहा वलकुम फिल कसास हयात, ये कसास में कातिल को कत्ल कर दिया जाए कत्ल के बदले, इसमें जिंदगी है। क्यों? इसलिए कि अगर उसे कत्ल नहीं किया गया तो कोई भी किसी को कत्ल कर देगा, जिंदगी कहाँ महफूज है, लिहाजा कसास में जिंदगी है। एक मरतबा हाथ काट गया चोरी नहीं करेगा, हजार बार सोचेगा करना कि नहीं करना चोरी। उसके बाद रमजान का तस्करा आ गया, शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरआन, एक साहब ने बहुत अच्छा लिखा है, बिल कुरआनी ज़ादत अज़मतु रमजान फकुन अंत अज़ीमन बिल कुरआन। क्या बेहतरीन तफ़सीरा है, वो कहते हैं कि रमजान 12 महीने में, इसी महीने रमजान की अजमत बढ़ गई कुरान की वजह से, तो तुम भी कुरान के जरिए अजीम बन जाओ ना। कुरान आ गया महीने में तो महीना अजीम हो गया, तुम्हारे दिल के अंदर आ जाए तो तुम्हारा दिल कैसा होगा जरा अंदाजा लगाओ। अगर महीने में घुस गया, ये महीने में आ गया तो महीना बाबरकत, जिस रात में आया वो रात 1000 महीने के बराबर, तो जिस दिल में आ जाए उस दिल का क्या हाल होगा अंदाजा लगाओ आप। कुरान ये अजमत है, जिस रात उतरा उस रात की कदर कीमत अगर आप उसके अंदर इबादत करें तो 1000 महीने के बराबर है। अल्लाह अकबर। अल्लाह फरमा रहा है युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह तुम्हारे साथ आसानी का इरादा करता है, दीन आसान है, मुश्किल नहीं है, समझ गए। एक साहब ने बहुत अच्छा लिखा है कि ला शक अन्न दीन युसरुन, इसमें कोई शक नहीं, नो डाउट, इसमें कोई शक नहीं कि दीन आसान है, वलाकिन अहलल अहवाई जालुल युसर दीनन, दीन आसान है लेकिन अपनी ख्वाहिश की इत्तबा करने वाले लोगों ने आसानी को दीन बना लिया है। एक है दीन का आसान होना, एक आसानी को दीन बना लेना, हम लोगों ने उल्टा कर लिया है, हम लोगों ने आसानी को दीन बना लिया है। कितना बेहतरीन तफ़सीर है, याद रहेगा कि नहीं याद रहेगा? दीन आसान है, अल्लाह ने दीन को आसान बनाया है, मगर ख्वाहिशात की इत्तबा करने वालों ने आसानी को दीन बना लिया है। ये बड़ा अच्छा तफ़सीर है उनका जी। और रमजान के बयान के सियाक में दुआ का तस्करा है, वइदा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत अद्दा, बयान रमजान का है, टॉपिक रमजान का है, और कहा जा रहा है कि अगर मेरे बंदे मेरे बारे में मुझसे पूछे तो बोल दो मैं बहुत करीब हूं। इसका मतलब अल्लाह करीब तो है ही, रमजान में और करीब हो जाता है बंदे के। और उजीबु दावत अद्दा, मैं दुआ करने वाले की दुआ को कबूल करता हूं। वैसे आम दिनों में अल्लाह आम औकात में दुआ कबूल करता है, लेकिन यह रमजान के सियाक में उसके कॉन्टेक्स्ट में यह दुआ की बात ला करके यह बात बताना है कि आम औकात में आम महीनों में अल्लाह दुआ कबूल करता ही है, लेकिन इस महीने में चूंकि बहुत ज्यादा करीब हो जाता है लिहाजा बहुत ज्यादा दुआएं कबूल करता है वो। अच्छा, एक मुफस्सिर ने लिखा है, यहां कहा मैं दुआ करने वाले की दुआ को कबूल करता हूं, ये बोल रहा है। एक साहब लिखते हैं लम युहद्दिद नवद्दुआए वला हजमत तलब, दुआ की नौयत नहीं बताई और कितनी बड़ी दुआ हो यह भी नहीं कहा। तो बड़ी से बड़ी दुआ मांगो अल्लाह कबूल कर लेगा, किसी भी तरीके की दुआ मांगो, किसी भी नौयत की हो, लम युहद्दिद नवद्दुआए, बड़ी से बड़ी दुआ मांग लो बस। तुम वासकून अभिलाता, आपको यकीन होना चाहिए कि अल्लाह अता करेगा। आया समझ में? आ गया ना?
समझा जी। उसके बाद कहा गया कि रमज़ान के रोज़ों को एक चीज़ ख़राब कर देती है, क्या? हराम खाना। ख़त्म वहीं पे, वला ताकुलु अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, बातिल तरीके से एक दूसरे का माल मत खाओ। ये रमज़ान का जहाँ बयान ख़त्म हो रहा है उसके आखिर में है, इसका मतलब पूरे रमज़ान के रोज़ों को ख़राब कर देने वाली चीज़ है हराम खोरी, हराम खोरी। उसके बाद कहा गया मानतुम आकिफून फिल मसाजिद, एतिकाफ बहुत प्यारी चीज़ है। एक नुक्ता बताऊँ, अहकाम का पारा है, थोड़ा देर हो जाए तो कोई हर्ज नहीं, कल से थोड़ा कम हो जाएगा इंशाल्लाह। ये अहकाम का पारा है अच्छी तरह, ये सैकड़ों किताब पढ़ लोगे तो एक जगह ये सारी चीज़ें नहीं मिलेंगी, इस वजह से मैं कह रहा हूँ। मूड बना हुआ है सुन लो, हमेशा मूड बनता नहीं मेरा। तो वअंतुम आकिफून फिल मसाजिद, औरतें भी एतिकाफ करेंगी तो मस्जिद में, घर में एतिकाफ नहीं कर सकती, एतिकाफ के लिए मस्जिद ज़रूरी है। अगर इंतज़ाम ना हो तो नीयत कर ले, अल्लाह तबारक तआला एतिकाफ का सवाब दे देगा। लेकिन मस्जिदों में इंतज़ाम होना चाहिए इस तरीके का, सेपरेट इंतज़ाम हो और पर्दा हो, किसी तरीके का फितना ना हो। तो वान तुम आकिफून फिल मसाजिद, अल्लाह फरमा रहा है एक तो तुम भूखे रहते हो मेरे लिए, पानी छोड़ दिया तुमने, खाना छोड़ दिया मेरे लिए, मेरा घर पकड़ लिया है तुमने, करीब तो आ ही गए हो, अब ऐसा करो कि मेरे और करीब आ जाओ ना, घर ही छोड़ दो ना, घर ही छोड़ दो। वह है एतिकाफ। क्या बात ए कैसी किताब है ये, कैसी किताब। मेरे लिए भूखे हो, मेरे लिए प्यासे हो, मेरी मस्जिद से जुड़े हुए हो, बार बार आ रहे हो मेरे घर में जुड़े हो, तो ऐसा करो ना मेरे ही हो जाओ, तो मेरे ही हो जाओ, घर भी जाने की जरूरत नहीं, सबको छोड़ दो इधर आ जाओ। इसी का नाम एतिकाफ है। अब इसका बदला अल्लाह ही दे सकता है, क्या देगा मालूम नहीं, मालूम मालूम नहीं। बड़ी प्यारी किताब है, कायनात की थेसिस है ये, कायनात की थेसिस है ये। इसको समझा नहीं ये लोगों ने, क्या चीज़ है ये। अब रोजे के बाद हज का तस्करा है, ये बाद में क्यों है? आदमी जब कहीं जाता है तो तोशा लेकर के जाता है, अब हज में जाना तो तोशा लेते कि नहीं लेते? अल्लाह ने फरमाया कि वो तो पैसे वैसे लेकर जाते हो खाने पीने के लिए, लेकिन सबसे बेहतरीन तोशा जानते हो क्या है? फ़इन्न खैर ज़ादित तक्वा, यह सबसे बेहतरीन तोशा तक्वा है। यहाँ कहा गया वतज़व्वदु, तोशा लेकर जाओ। फ़इन्न खैर ज़ादित तक्वा, हज में तोशा लेकर के जाओ। क्या करते थे लोग? कहते थे हम अल्लाह के मेहमान हैं, और आज आकर भीख मांगते थे। हाजी पहले क्या करते थे? कहते थे हम अल्लाह के मेहमान हैं, तो हमको तोशा वोशा ले जाने की, फिर भीख मांगते थे आप दे दो भाई। अल्लाह ने फरमाया तोशा लेकर के जाया करो, और सबसे बेहतरीन तोशा फ़इन्न खैर ज़ादित तक्वा, सबसे बेहतरीन तोशा तक्वा। और रमज़ान में क्या चीज़ हासिल होती है? रमज़ान का मकसद तक्वा है ना, लिहाजा रमज़ान का जिक्र पहले बाद में हज है, तक्वा ले लो, इसलिए कि यही तोशा वहाँ ज़रूरी है। फ़इन्न खैर ज़ादित, देख रहे कैसी किताब है। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह। अच्छा एक साहब तबसरा करते हैं, सबसे बेहतरीन हाजी कौन? जैसे हज मबरूर मिल गया हो, हज मकबूल, और हज मबरूर किसको बोलते हैं? सभी हज करके आ रहे हैं। अल हज्जुल मबरूर किसे बोलते हैं? हसन बसरी रहमतुल्लाह ने कहा अन यरजिया साहिबहु ज़ाहिदन फिद दुनिया राग़िबन फिल आखिरा, हाजी जब हज से लौटे तो दुनिया से ताल्लुक कम कर दे बराए नाम, दुनिया से बेजार हो जाए और आखिरत की तरफ तवज्जो कर ले, तो समझो इसे हज मबरूर हासिल हुआ। हाजी आ जाता है, मर रहे हैं, पिट रहे हैं उसी में, मरे पड़े हैं उसी दुनिया में, वहां से आने के बाद और मरा पड़ा रहता है दुनिया में हाजी, हाजी और ज्यादा मरा पड़ा रहता है। जबकि हज मबरूर क्या है? अंजर जय साहेब ज़ाहिदन फिर दुनिया राग़िबन फिल आखिरा, आखिरत की तरफ उसका मैलान हो जाए, दुनिया की तरफ रगबत कम हो जाए, तो समझो इस हाजी को अल्लाह ने हज मबरूर अता किया, ये उसकी पहचान है। एक आदमी जिसका नाम अखनस इब्न शुरैक था, उसके बारे में बताया गया बड़ा चरब जबान था ये, क्या बोलता था, कहना हलू अल कलाम, बहुत टप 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 बोलता रहता था, फिल हयाती दुनिया, दुनियावी बातें बोलता था, फिल हयाती दुनिया, दुनियावी बातें बड़ी चरब जबानी के साथ बोलता था, खूब उसे मुलम्मा करके बोलता था। वही शिदुल्लाह अला माफी कल्बी, और बात बात पर अल्लाह को उस पर गवाह बनाता था,
मैं ये बात बिल्कुल सही कह रहा हूं, यानी कसम खाता था वही शिदुल्लाह अला माफी कलवी, और अपने दिल के बात बात में अल्लाह को गवाह बनाता था। इसका मतलब आदमी चिकनी चुपड़ी बातें करे, बड़ी बड़ी बातें करे और बात बात पर कसम खाए, ऐसा आदमी अच्छा नहीं होता है। आगे फरमाया गया वला तजालुल्लाह उर्जत लियमानिकुम, जो ज्यादा कस्में खाता है उसके दिल में अल्लाह की हैबत कम हो जाती है, अल्लाह का डर कम हो जाता है, ज्यादा कस्में नहीं खानी चाहिए ज्यादा। वला तजालुल्लाह उर्जत लियमानिकुम, अल्लाह को अपने कसमों के लिए ढाल मत बनाओ, अल्लाह की कसम अल्लाह की कसम अल्लाह की कसम, इससे अल्लाह की हैबत दिलों से कम हो जाती है, लिहाजा कसम खाने से परे। यह आदमी कसमें बहुत खाता था। एक साहब को मैंने देखा, वो कसम खा रहा है वो आदमी कि अगर इसमें से एक भी बात गलत हो तो मेरी मौत कुफ्र के ऊपर हो, जबकि एक भी बात सही नहीं है। क्या हाल है बताइए, और बड़ी चिकनी चुपड़ी बातें करने वाला इंतहा झगड़ालू टाइप आदमी, वह अलदुल खिसम, बहुत बड़ा झगड़ालू है, बहुत बड़ा झगड़ालू। फरमाया गया पूरे पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ, वला तत्तबी खुतुवाती शैतान, शैतान के खुतुवात पर ना चलो। रुक करके बताना चाहता, खुतुवतुन माने होते स्टेप, और खुतुवात का मतलब होता है स्टेप्स। तो यहाँ क्या स्टेप्स, इसका मतलब है शैतान जो है एक कदम नहीं रखता इंसान को बहकाने में, कदम चलता है और एक के बाद एक कदम रखता है, एक के बाद एक कदम रखता है, एक के बाद एक कदम, जल्दी से उसे नहीं बहकाता। क्यों? एक साहब ने इस पर तबसरा करते हुए कहा है, लियन तारीख हो मुस्लिम फयाहताजुल ईनास, रास्ता तारीख है उसका। बहुत गौर से सुनो है, ये कदम ब कदम क्यों चलता है, स्टेप बाई स्टेप क्यों, एक कदम एक कदम एक कदम ऐसा क्यों चलता है वो? इसलिए कि रास्ता तारीख है बोलते हैं। अब जाहिर है कि उस रास्ते से मानूस करने के लिए धीरे धीरे चलाता है, पहले धीरे धीरे चले जाता है, इसलिए कि उसका रास्ता तारीख है, उस रास्ते पर नूर नहीं है। लियन तारीख हो मुस्लिम फयाहताजुल ईनास, अल्लाहु अकबर, धीरे धीरे चलता है गुमराह करने के लिए, चलता रहता है स्टेप बाय स्टेप स्टेप बाय स्टेप, ऐसा गुमराह करता है। लिहाजा बी केयरफुल। कोई मुसलमान लड़का गैर मुस्लिम लड़की से शादी नहीं कर सकता, वाला जब तक ईमान न ले आए, वाला तन कहल मुशरकाते हत्ता युमिन, जब तक वो लड़कियां ईमान न ले आए मुसलमान लड़कों से शादी नहीं कर सकता। और इसी तरीके से कोई लड़की काफिर लड़के से शादी नहीं कर सकती, आज तो रिवाज बन गया, सब भाग रही है एक दूसरे के साथ ऐसे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बहुत खतरनाक बात है। उसके बाद ये कहा गया कि इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हाजरू वजादू फी सबीलिल्लाह उलाइक यरजून रहमतल्लाह वल्लाहु गफूरुर रहीम, ये लेकर के जाओ आज, मुतवज्जो पूरी तरफ, अटेंटिव हो मेरी तरफ। टॉप मोस्ट तीन नेकियां बयान की गई हैं, बहुत गौर से सुनिए। इन्नल्लज़ीना आमनू ईमान, वल्लज़ीना हाजरू हिजरत, वजाहदू फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में जिहाद करना, मर जाना अल्लाह की राह, तीन टॉप मोस्ट नेकियां हैं। उसके बाद कहा जा रहा है उलाइके अर्जुन रहमतुल्लाह, ये नेकियां करने वाले ये अल्लाह की रहमत की उम्मीद करते हैं। क्या पता चला, ये सारी नेकियां ईमान हिजरत जिहाद फी सबीलिल्लाह अगर टॉप मोस्ट नेकियां हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह की रहमत ना हो तो ये नेकियां तुम्हें जन्नत में नहीं ले जा सकते, अल्लाह का रहम जरूरी है। क्या बात है। एक बात तो ये कि हो सकता है तुम्हारा खात्मा बिलखैर ना हो, नेकियां करते रहो और आखिर में जहन्नम वाले रास्ते के ऊपर मर जाओ, और दूसरे ये कि इतनी नेकियां करने के बाद भी कितनी कितनी भी नेकियां कर डालो, इन्नल्लज़ीना आमनू ईमान वल्लज़ीना हाजरू हिजरत अल्लाह के घर छोड़ देना, वजाहदू फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में जिहाद, टॉप मोस्ट नेकियां तीन। उसके बाद कहा गया उलाइके यरजून रहमतल्लाह, ऐसी नेकियां करने वाले अल्लाह के रहम की उम्मीद करते हैं, रहमत की उम्मीद करते। क्यों? इसलिए कि कितने भी बड़े नेक हो जाओ अगर अल्लाह का रहम तुम्हारे शामिल हाल नहीं हुआ तुम जन्नत में नहीं जा सकते। और यही मतलब उस हदीस का जो बुखारी शरीफ में है, लयुंजिया अहदम मिनकुम अमलु, किसी आदमी को उसका अमल जन्नत में नहीं ले जा सकता ता आके अल्लाह तबारक व तआला की रहमत उसे अपनी आगोश में न ले ले। क्या बात है। उसके बाद कहा गया कि किसी को तलाक दे दिया जाए, किसी लड़की को किसी औरत को, कितना इंतजार करेगी? गौर से सुनिए, मसला है ये, अगर उसको एमसी नहीं आती है, बच्ची है और तलाक हो गया, या इतनी बूढ़ी हो गई है कि वो एमसी बंद हो गई है, तो अब
अब अगर आदमी इनको तलाक देता है जिनको हैज नहीं आ रहा है तो इद्दत 3 महीने, महीना देखा जाएगा, और अगर हैज आता है तो 3 हैज। ये अच्छी तरीके से ज़हन में रखिए, मुतल्लका की इद्दत क्या है, अगर हैज आता है तो 3 हैज, और अगर हैज नहीं आता तो 3 महीने, समझ में आया। और अगर हामिला है औरत, हालत हमल में भी तलाक दे सकते हैं, अगर हामिला है तो उसकी इद्दत कितनी है, अगर 1 घंटे के बाद वज़े हमल हो गया इद्दत खत्म हो गई उसकी जी। और अगर किसी का शौहर मर गया तो उसकी इद्दत कितनी है, 4 महीने 10 दिन। ये सब बयान किया गया यहां पे, समझ में आ गया। हैज आता है, तलाक दे दिया गया तो 3 हैज उसकी इद्दत है, 3 हैज गुजर गए, निकल गई वो। अच्छा, और अगर हैज नहीं आता है तो 3 महीने है इद्दत। और अगर हालत हमल में तलाक दे दिए, 1 घंटे के बाद अगर वज़े हमल हो गया, बच्चा पैदा हो गया, इद्दत खत्म हो गई। और अगर किसी औरत का शौहर मर गया तो उसकी इद्दत कितनी है, 4 अरबात आशरी मुआशरा, 4 महीना 10 दिन है। इतना समझ में आया। और अगर खुला करा ले लड़की, लड़की खुला करा ले तो उसकी इद्दत कितनी है, 1 हैज है। लड़की कहेगी भी मैं तेरे साथ नहीं रहना चाह रही, मेरे को छुट्टी दे दे, अब खुला ले लेती है तो खुला तलाक नहीं है, लिहाजा 1 हैज इसकी इद्दत है 1 हैज के बाद, और दोबारा निकाह के साथ उसके जा सकती है, दोबारा निकाह के साथ जा सकती है खुला में। ये हो गया। अच्छा, महर, इनकी शादी हुई किसी लड़की से, ओके, महर मुतय्यन है, कितना, 1 लाख। ये मिल गए उससे तन्हाई में, उसके बाद तलाक होती है तो 1 लाख पूरी देना है तलाक में, और अगर मिले नहीं तो आधी महर, 50,000 हो गया। अच्छा, इनका निकाह उससे हुआ लेकिन महर मुतय्यन नहीं की गई, अब अगर मिले बगैर तलाक हो रही है तो 1 जोड़ा कपड़ा दे दो बस, और अगर मिल गए और महर मुतय्यन नहीं है तो जितना उसकी बहन का है, मां का, अगर 5 लाख है तो 5 लाख देना पड़ेगा सर। उसको कहते हैं महरे मिस्ल जी। अल्लाह ने फरमाया अब तलाक मर्रतान, तलाक 2 ही बार है, रुजू कर सकते हैं, 3री बार दे दी अब रुजू नहीं कर सकते, यहां तक कि वो अपनी मर्जी से किसी से शादी करे, वो अपनी मर्जी से तलाक दे दे। ये हलाले मुरवजा जो, ये हराम है, ये हराम है। अभी कहते वो उसके ऊपर फेसबुक पर दिया हुआ है कि 65 साल बुढ़े को हलाला करने के लिए 16 साल लड़की दे दी गई, रात गुजारने के बाद कहा मैं इसको नहीं छोड़ता, बोले तो इसको नहीं छोड़ता मैं, क्यों छोड़ेगा, नहीं छोड़ता। तो अत्तलाक मर्रतान, तलाक 2 बार है, 3री बार दे दिया, अब वो अपनी मर्जी से कहीं निकाह करे इद्दत गुजर जाने के बाद, तो वो छोड़ दे तो ये हो गया। अत्तलाक मर्रतान अल्लाह ने फरमाया, इसका मतलब है तलाक हलाल है, अगर हराम होता तो अल्लाह तबारक तआला ये कानून ही मत देता। अगर जिंदगी चल रही है कायदे से तो ठीक है, रखो उसको, और जिंदगी नहीं गुजर रही उसके साथ तो जिंदगी को घसीटो नहीं, जिंदगी घसीट कर नहीं गुजरती है, हटा दो, जान दो, वो अपना रास्ता ले ले, तुम अपना रास्ता ले लो, उसके लिए भी कोई अच्छा लड़का मिल जाएगा, आपको कोई अच्छी लड़की मिल जाएगी, ये अल्लाह का कानून है, ये कोई बुरी चीज नहीं है, ये जिंदगी को घसीट कर गुजारा नहीं जाता। अब तलाक मर्रतान, इमाम कुर्तुबी ने लिखा है, यह आयत करीमा बता रही है कि जो है तलाक मुबाहुन गैर महजूर, जायज है, ये मना नहीं है, मना नहीं। और हदीस में भी है, इंशा अमसकम इंशा तल्लका, अगर चाहे तो रोक ले, चाहे तो छुट्टी कर दे, तलाक दे दे, तो क्या कुरान से भी साबित है और हदीस से भी साबित है, और इजमाए उम्मत जिक्र किया है उन्होंने, इजमाए उम्मत है कि तलाक हलाल है, हराम नहीं है, जिंदगी अगर कायदे से चल रही है ठीक है, ना चले तो ठोलो। यहां तो आलम यह है कि मामूली बात पर अगर बिगाड़ हो गया तो क्या लड़की के लिए दूसरा लड़का देखने की कोशिश करो, लड़का अपना दूसरी लड़की, केस कबाड़ी तक आ जाते हैं लोग और दौड़ते रहते हैं। अल्लाहु अकबर, सुभानअल्लाह, क्या किताब है। अच्छा देखो, कहा गया हाफिजु अला सलावाति व सलातिल उस्ता, तमाम नमाजों की मुहाफजत करो और सलात उस्ता की, खास तौर से सलात उस्ता की तफसीर की गई असर की, तो अल्लाह ताला ने डायरेक्ट असर क्यों नहीं कह दिया, सलात उस्ता क्यों कहा, इसलिए कि देखो हर नमाज बीच में आती है, हर नमाज को देखो वो बीच ही में आती हो, कोई भी नमाज ऐसी नहीं जिसको बीच में ना लाया जा सके,
तो सलाते उस्ता की तफसीर बाज़ लोगों ने असर की नमाज की है, और असर की बड़ी फजीलत है, बड़ी फजीलत है, छोड़ना नहीं चाहिए असर को। तो यहां सलाते उस्ता क्यों कहा गया, असर डायरेक्ट कह दिया जाता है, क्योंकि आदमी ये देखेगा कि नमाज असर मुतय्यन नहीं है तो तमाम नमाजों की हिफाजत करनी चाहिए। जैसे लैलतुल कद्र मुतय्यन नहीं है तो आदमी 5 दिन तक मुसलसल उसके पीछे पड़ा रहता है और सवाब ज्यादा होता रहता है ना, तो गोया के उसको मुबहम रखने की वजह से सवाब बढ़ता रहता है ना। जुमा के दिन एक साथ है, आदमी उस साथ में दुआ मांगे, दुआ कबूल हो जाती, लेकिन मुतय्यन नहीं की गई, मुबहम रखा गया ताकि दिन भर मांगता रहे अल्लाह से दुआ। देखिए उसमें फायदा है इंसान का। लिहाजा सलात उस्ता की तफसीर बाज़ लोगों ने असर से की है, और बाज़ लोगों ने कहा कि कोई भी नमाज हो सकती है। उसके बाद एक वाक्य बयान किया जा रहा है कि ताबूत सकीना था यहूदियों के पास, वो जब लड़ते थे तो उसको आगे कर लेते थे अपने आगे, और ताबूत सकीना का मतलब यह है वो ताबूत ऐसे रहता था, उसमें आले मूसा और हारून के कुछ बकियात थे, जैसे बाद लोग कहते हैं कि उसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा था और हज़रत हारून के कपड़े वगैरह थे इस तरीके से। तो उसको जब सामने रखते थे तो जीत होती थी उनकी और उनके दिल को सुकून मिलता था। लड़ाई में सबसे चीज़ दिल का सुकून है, आदमी के अंदर हैबत तारी हो जाएगा, भाग जाएगा, तो ज़रूरत है कि सकीनत हो। तो लड़ने के वक्त ये उस ताबूत को आगे रखते थे ताकि सकीनत हो। तो जालूत जो था, जब बनी इसराइल में बिगाड़ आया तो वह हमला करके ताबूत सकीना को उठा ले गया था, वो काफिर था वो। अब ये बहुत रोए गिड़गिड़ाए तो वक्त के नबी जो थे शमोईल, उन्होंने जो है कहा कि एक बंदा है तालूत करके, उनको हम कमांडर इन चीफ बना देते हैं, बादशाह बना देते हैं, उनकी मैयत में अगर लड़ाई लड़ोगे तो जालूत मारा जाएगा और ताबूत सकीना तुमको मिल जाएगा। बोले इसकी अलामत क्या, वो तो गरीब आदमी है। अरे बोले कमांडर इन चीफ होने के लिए माल नहीं देखा जाता, तुम करो अन्ना लो, उसके पास माल कहाँ है, माल नहीं देखा जाता। बहरहाल एक निशानी ये बताएगी, फरिश्तों ने ला करके ताबूत सकीना को उनके घर के सामने रख दिया, फरिश्तों ने उठाया, इसका मतलब वो बहुत भारी रहा होगा, तभी तो फरिश्ते ला करके रखे हो आप, बहुत भारी था वो, फरिश्तों ने ला करके। हाँ तब लोगों ने कहा अच्छा ताबूत सकीना अगर तालूत के घर के सामने आ गया तो कमांडर इन चीफ बना लिया जाए। अब चले, कितने थे पहले, 80,000 थे पहले, और उसके बाद अल्लाह ताला ने इनको आजमाया एक नहर के ऊपर, कहा कि इसमें छटनी हो जानी चाहिए, सारे लोग ऐसे नहीं हैं, बेकार किस्म के लोग भी शामिल हो गए हैं, तो इनको आजमाया जाए एक नहर पर। नल्ला मुब्तलीकुम बे नहर, एक नहर पर आजमाइश। इब्न अब्बास ने कहा यह नहर कहाँ, उर्दुन और फिलिस्तीन के दरमियान, उर्दुन और फिलिस्तीन के दरमियान एक नहर है, वहाँ पर आजमाया गया। वहाँ पहुँचे, कहा गया कि एक हाथ से कोई चुल्लू एक ले सकता है, बस पेट भर करके कोई पानी ना पिए, दोनों हाथों से लप मत ले। अब जिनका ईमान कमजोर था उन्होंने पी लिया, कुल कितने बचे थे, 313, 80,000 में छटनी जब हुई, कहा गया नहीं कि अच्छे लोग जो होते हक पर जो होते बहुत थोड़े होते, देखो 80,000 में से सिर्फ कितने बचे, 313। मुफस्सरीन ने लिखा है कि वही तादाद थी जो असहाबे बद्र की थी, तालूत के लश्कर की तादाद उतनी थी जितनी असहाबे बद्र की थी, और फिर सामने आए और इनके लश्कर में हजरत दाऊद थे, इन्होंने जालूत को कत्ल किया। पहले इन्होंने दुआ की इससे, उसका लश्कर बहुत बड़ा था, ये लोग 313 थे और सामने हजारों का लश्कर था, इन्होंने दुआ की रब्बना अफ़रिग अलैना सब्रं वसब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन, अल्लाह हमारे ऊपर सब्र को उड़ेल दे, सब्र दे ऐसा नहीं कहा गया, उड़ेल दे। अब ये पानी पूरा का पूरा बदन के ऊपर आ जाए तो अब सब्र कहाँ रह गया, इसमें आपको दे दिया गया ना, तो अल्लाह इतना सब्र दे दे कि जख्म लगे तो हम उफ़ भी ना करें। अल्लाह और सब भी तकदामाना, हमारे कदमों को मैदान जंग में साबित कदमी दे ताकि हम मैदान हर्ब से भागे ना, तलवार लगे जख्म लगे तो हमको तकलीफ ना हो, इतना सब्र दे दे, हम जजा फजा ना करें, चिल्लाए ना, और हमारे कदमों को साबित कर दे कि हम मैदान जंग में टिके रहें, भागे ना। ऐसा हो गया, वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन मज़फ़, ये दुआ थी। अल्लाह तबारक तआला ने एक छोटी सी जमात को बड़ी जमात के ऊपर फतेह दिया और दाऊद ने जालूत को कत्ल कर दिया। पता ये चला कि लश्कर से और हथियारों से जंग नहीं जीती जाती, अल्लाह तबारक तआला की मदद से जीती जाती है और अहले हमेशा कम ही रहें। उसके बाद कहा गया इन्नक लमिनल मुरसलीन, ये जो चीज़ें हम बयान कर रहे हैं वाक़यात, आप मुरसलीन में से, इसलिए कि आप तो पढ़े लिखे नहीं हैं, आप किसी स्कूल के अंदर नहीं गए और ये आप सारी चीज़ें बता रहे हैं जो तौरात और इंजील में है, उनकी किताबों में, इसका
मतलब ये हुआ कि आप सच्चे रसूल हैं इसलिए कि आपने कहीं पढ़ा नहीं है। तो ये दूसरे पारे का खुलासा था। अल्लाह तबारक ताला हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।